हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स। हम न्यू ब्लॉग्स इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि अभी मेरा गाड़ी जो है बीच रास्ते में रात में लगभग 11 बज रहा है और बीच रास्ते में गाड़ी जो है मेरा तेल ख़त्म हो गया है, इसीलिए तेल लाने गया हुआ है। देख सकते हैं गाड़ी लगा हुआ है और इस तरफ जो है पूरा का पूरा खेत है, इधर पूरा अंधेरा है। मेरे को डर लग रहा था तो मैं सोचा कि चलो भाई ब्लॉग ही बनाते हैं और अपने दोस्तों से बात करते हैं, तो इसलिए मैं ब्लॉग बना लिया बहुत। लेकिन ऐसा अजीब सा लग रहा है, जगह अजीब सा। देख सकते हैं अपना गाड़ी है, यहाँ पे अपना गाड़ी लगा हुआ है और इस तरफ जो है पूरा का पूरा जो है लोग, एक भी लोग नहीं जा रहा है। गाड़ी एक दो को जा रहा है तो आ रहा है, देख सकते हैं इस तरफ। देखिए इस तरफ से गाड़ी जो है आ रहा है, एक दो को गाड़ी आ रहा है जा रहा है और गाड़ी हमारा लगा हुआ है। देख सकते हैं गाड़ी लगा हुआ है, देखिए स्काफ बाजार का गाड़ी। और इधर पूरा का पूरा खेत है, अंधेरा, इधर दिखता भी नहीं है कुछ। और इधर लोग जो है बहुत कम लोग आ जा रहे हैं मोटर से, तो कोई दिक्कत नहीं है। और देख सकते हैं पीछे से अपना गाड़ी। तो चलिए फटाफट, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, कमेंट कर लीजिएगा। मैं हमेशा उस जगह पे वीडियो बनाता हूँ जहाँ पे मैं जाता हूँ, जहाँ पे मैं ठहर जाता हूँ, किसी प्रॉब्लम में रहता हूँ मैं, तो आपके लिए मैं वीडियो एक बनाते लेता हूँ, क्योंकि इससे मेरा डर जो है ख़त्म हो जाता है। देखिए नवनीत गया हुआ है गाड़ी से लेने के लिए। अब तेल देखिए क्या करता है, लाता है कि नहीं लाता है, देख सकते हैं। उस तरफ देखिए पूरा का पूरा जो है अंधेरा का अंधेरा है। लाइट में दिया, हमें फ्लैश जला करके जो है हम फ्लैश जला करके तब जा करके वीडियो बना रहे हैं। देख सकते हैं इधर आँख भी चमकने लगता है, फ्लैश पर देखते देखते जो आँख चमकने लगता है। तो देख सकते हैं बहुत शून्य सपट्टा है, पूरा का पूरा शून्य सपट्टा है। देखिए गाड़ी अपना लगा हुआ है, तेले ख़त्म हो गया मैं तेल में। देखिए अंदर में दिखलाते हैं। देखिए अंदर में वो कागज वगैरह है रखा हुआ, अंदर में लोग जो है आ जा रहा है, बहुत कम लोग आ रहा है। देखिए अब फिर शून्य हो गया, पूरा का पूरा शून्य हो गया। नहीं दोस्तों, कब आएगा नहीं आएगा तेल लेकर के बहुत डर लग रहा है। पता नहीं क्या क्या आवाज़ कर रहा है उस तरफ, पीछे की तरफ देख सकते हैं कुछ ना कुछ आवाज़ कर रहा है। पता नहीं क्या आवाज़ कर रहा है। इस केला के खेत की तरफ कुछ आवाज़ कर रहा है, इधर केला का खेत है, बहुत कुछ आवाज़ कर रहा है, डर लग रहा है। लेकिन हम वीडियो बना रहे हैं ताकि अपना डर को जो है वो भूल सके, ख़त्म कर सके। क्योंकि अकेले रास्ते में तो डर लगेगा ही, क्योंकि अकेले हैं। और नवनीत गया हुआ है तेल लाने के लिए, तेल ख़त्म हो गया है अचानक से, तो पता नहीं कब आएगा कब आएगा। आ जाओ यार, बहुत टाइम लगा दिया, लेकिन यार बहुत टाइम लगा दिया दोस्तों, अभी तक आया नहीं है। हालांकि गाड़ी कभी कभी आता जाता है तो थोड़ा सा शांति मिलता, अच्छा लगता है। और देख सकते हैं गाड़ी अपना लगा हुआ है। हम क्या करें पता नहीं, तेल ऐसे हम लोग डालते हैं अच्छे से, लेकिन इस बार पता नहीं क्या हुआ, 500 का डाला, किलोमीटर ज़्यादा चल गया, इसीलिए थोड़ा सा तेल ख़त्म हो गया, इसलिए दिक्कत हो गया। देख सकते हैं इस तरफ पूरा का पूरा सुन्ना है, पूरा सन्नाटा है, जैसे कि हॉरर मूवी वगैरह नहीं रहता है, बोलने भी डर लगता है, इस तरह का पूरा सन्नाटा है। लेकिन ऊपर वाले का है कृपा, तो थोड़ा सा डर नहीं लग रहा है। देख सकते हैं, तो देख सकते हैं इस तरफ जैसे कि कुछ आवाज़ कर रहा है, जैसे आवाज़ होता है ना हॉरर मूवी वगैरह में कुछ आवाज़ जानते हो ना, उस तरह का आवाज़ कर रहा है पीछे। एक गाड़ी आ रहा है, देख रहे हैं एक गाड़ी आ रहा है, देख सकते हैं। हाँ अजीब सा आवाज़ है, अजीब एक डर सा लग रहा है, जैसे कि कुछ हो, ऐसा लग रहा है। देख सकते हैं पीछे इस तरफ भी खेत है, इस तरफ भी खेत है और इस तरफ भी एक केला का खेत है, इसीलिए गाड़ी आता है ना तब जाकर के कुछ शांति मिलता है। गाड़ी आता है तो कुछ हिम्मत लगता है।
लाइट जब जलता है ना तब जगह कुछ हिम्मत मिलता है। देखो तो जला खेत आप लोग को दिख रहा होगा। तो चलिए, बिल्कुल भी। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर मेरा भाई, आपका भाई का वीडियो अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा और कमेंट कर लीजिएगा कि आपको डर लगता है कि नहीं, और अगर आप ऐसे जगह पे होते तो क्या करते। ठीक है, तो चलिए, आपका आशीर्वाद बना रहे, आपका साथ बना रहे। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।